Question number 2. Mr. Manik is appointed as a liquidator of Small Limited in voluntary liquidation as on 1/7/2012. Following balances are extracted from the books as on that date. They have given you the balance sheet liabilities may capital, 24,000 shares of rupees 5 each, reserve for bad debts, debentures, bank overdraft, liability for purchases. On the asset side, they have given you machinery, leasehold properties, stock in trade, book debts means debtors, investment, calls and arrears, cash in hand, profit and loss account. Prepare a statement of affairs to be submitted to the meeting of the creditors. Following assets are valued by that date. Machinery 90,000, leasehold property 1,09,000, investment 6,000, stock in trade 3,000. Bad debts are rupees 3,000 and doubtful debts are 6,000, which are estimated to realize rupees 3,000. Bank overdraft is secured by deposit of title deeds of leasehold properties. Preferential creditors are 1500 and telephone rent outstanding is rupees 120. So we again need to prepare the statement of affairs. Okay, start karte hain. Question number 3. Statement of affairs of the company's name is Small Limited in liquidation as on. The date given is 1st July 2012. Okay. सो गाइस जब भी हम लोग यहाँ पे मार्क करेंगे ए बी सी डी लिस्ट में तो पहले हम लोग क्वेश्चन में मार्क कर लेते हैं कि कौन सा लिस्ट में जाएगा. सो स्टार्टिंग विद द लायबिलिटी साइड कैपिटल नथिंग स्पेसिफाइड इक्विटी प्रेफरेंस कौन सा है तो वी ऑलवेज अज्यूम एज इक्विटी सो दैट वुड बी लिस्ट जी. रिजर्व फॉर बैड डेट्स गाइस रिजर्व फॉर बैड डेट्स इज एक्चुअली शोन एज डिडक्शन फ्रॉम डेटर्स एंड क्वेश्चन में अगर आपने पढ़ा होगा तो वो एक एडजस्टमेंट भी दिया हुआ है. सो वी विल कीप इट असाइड वो डेटर्स के साथ उसका क्या एडजस्टमेंट होता है वो देखते हैं. Debentures will go to list D. Nothing specified. Assume as secured again. Secured by floating charge. Bank overdraft list. Abhi dekho. Bank overdraft ke liye niche diya tha. It was secured against leasehold property. So bank OD will go to list B. Kyunki wo secured creditor ho gaya. Liabilities for purchase. That is your creditors for purchase. Jisko bolte ho. Kyunki kuch bola nahi. To it is assumed as unsecured. List E. Machinery list A. Not specifically pledged. Leasehold property क्योंकि उस पर बैंक ओ डी का सिक्योरिटी है तो सॉरी इट इज गिवन एज सिक्योरिटी फॉर बैंक ओ डी सो दिस विल गो टू लिस्ट बी. रेस्ट ऑल द असेट दैट इज स्टॉक बुक डेट्स इन्वेस्टमेंट कॉल्स इन अरियर्स एंड कैश इन हैंड इज योर लिस्ट ए बिकॉज दिस आर द असेट्स विच आर नॉट स्पेसिफिकली प्लेस्ड. नाउ रही बात ये कॉल्स इन अरियर्स की नथिंग स्पेसिफाइड वी ऑलवेज अज्यूम द वॉट एवर अमाउंट इज आउटस्टैंडिंग इन कॉल्स इन अरियर्स इज ऑलवेज रिसीव एंटायर अमाउंट इज रिसीव. ओके तो कुछ बोला नहीं है तो हम लोग अज्यूम करेंगे कि वो पैसा आ गया एंड पी एन एल बैलेंस तो कहीं पे नहीं जाएगा. प्रिपेयर अ स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स टू बी सबमिटेड टू द मीटिंग ऑफ द क्रेडिटर्स फॉलोइंग असेट्स आर वैल्यूड एज अंडर. सो गाइस जो जो असेट्स का वैल्यूएशन दिया यू कैन जस्ट पुट अ स्टार मार्क. एग्जाम में आप कैसे कर सकते हो कि यू जस्ट पुट अ स्टार मार्क सो दैट व्हाइल यू राइट दैट असेट्स तो आपके माइंड में ओके ओके इस पे स्टार किया है मतलब इसका कोई रियलाइजेबल वैल्यू दिया हुआ है. तो मशीनरी लीजहोल्ड इन्वेस्टमेंट स्टॉक चारों का आपको वैल्यू दिया हुआ है. Bad debts are 3,000 and doubtful debts are 6,000, which are estimated to realize 3,000. तो अभी जो reserve किया था reserve for doubtful debts था 15, उसका कुछ impact नहीं आएगा. क्या बोला है कि bad debts 3,000 है मतलब उतना मेरा debtors कम हो जाएगा. And doubtful debts were 6, but out of which we assume 3,000 will realize. तो RDD का अभी कितना minus होगा सिर्फ 3,000. So total debtors में से will deduct 6,000. Again I'll say, debtors जो था उसमें से bad debts minus हो जाएगा. जो बचा उसमें से हम लोग आरडीडी प्रोविजन करते हैं. बट गाइस अभी ये फूल जाती तो कोई बात है नहीं अभी कंपनी वाइंड अप हो रही है. तो वी आर अज्यूमिंग एट 6,000 एज आरडीडी बट आउट ऑफ विच वी अज्यूम 3,000 विल रियलाइज. सो वी नीड टू राइट ऑफ लॉस फॉर ओनली 3,000. सो बैड डेट्स 3 प्लस आरडीडी का वो लॉस 3 तो टोटल 6,000 डेटर्स से माइनस हो जाएगा. बैंक ओवरड्राफ्ट इज सिक्योर बाय डिपॉजिट ऑफ टाइटल डीज ऑफ लीजहोल्ड प्रॉपर्टी तो दैट वी मार्क बैंक ओडी और लीजहोल्ड को लिस्ट बी में डालेंगे. प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स आर 1500 मतलब ये कहाँ पे जाएगा लिस्ट सी. एंड टेलीफोन रेंट आउटस्टैंडिंग इज बिकॉज इट इज अनसिक्योर्ड तो दिस विल गो टू लिस्ट ई. अभी गाइस यहाँ पे आपको एक ध्यान रखना है आगे जो आपको लाइबिलिटीज दिया था उसमें लाइबिलिटीज फॉर परचेज दिया था. सो इन दिस लाइबिलिटीज फॉर परचेज आपका प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स एंड टेलीफोन रेंट इज नॉट इंक्लूडेड बिकॉज अगर वो इंक्लूडेड होता तो उसको हम लोग लाइबिलिटी फॉर परचेज नहीं बोलते. व्हेन आई से लाइबिलिटी फॉर परचेज मतलब वो क्रेडिटर्स हो गए क्रेडिटर्स फॉर गुड्स. बट ये तो टेलीफोन रेंट और प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स का है
मतलब दीज आर इन एडिशन टू दैट लाइबिलिटी फॉर क्रेडिटर्स और लाइबिलिटी फॉर परचेज, उसके अलावा भी ये दो लाइबिलिटीज है. दिस माइट बी द लाइबिलिटी विच आर नॉट प्रोवाइडेड इन द बुक्स, बट सब्सिक्वेंटली यू रियलाइज दैट यू हैव टू पे दीज लाइबिलिटीज ऑल्सो, तो दीज आर द एक्स्ट्रा लाइबिलिटीज. ओके, सो हम लोग का मार्किंग हो गया, सो विल स्टार्ट सॉल्विंग. सबसे पहले तो असेट्स नॉट स्पेसिफिकली, ओके दिस इज योर क्वेश्चन नंबर टू, नॉट थ्री. क्वेश्चन टू, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स आर स्मॉल एज ऑन 1st July. असेट्स नॉट स्पेसिफिकली प्लेज, तो असेट्स का नाम डालते जाओ. देखो असेट साइड का सब आएगा एक्सेप्ट फॉर द PNL एंड लीज होल्ड, क्योंकि लीज होल्ड स्पेसिफिकली प्लेज में जाएगा. वाइल राइटिंग द असेट्स, पहले मैंने बताया था कि कैश एंड लिक्विड असेट्स कम फर्स्ट एंड देन रेस्ट ऑफ द असेट्स. सो इफ विल स्टार्ट, सबसे पहले आएगा कैश इन हैंड 1500, कैश इन हैंड 1500, then we'll take investment because that can be realized, we can sell off investment at any time and we can realize cash easily. So investment is 9000, investment, okay, uska balance sheet value 9000 hai, but kya uska revalued amount diya aapko? Investment ka revalued amount is given as 6000, so we'll take only 6000, uska estimated realizable value. Then we take calls in arrears, kyunki uska bhi paisa aa sakta hai. So calls in arrears is 7500, next we have book debts and stock, to usko kuch bhi order mein lo chalega, to I'll take book debts, you can even write as debtors. Book debts hai kitna 90, out of which your bad debts of 3000 will be deducted and 3000 for unrealized amount of RDD will be deducted. Kyunki 3000 was 6000 mein se realize hone wala tha, to 3000 for unrealized RDD amount and 3000 for bad debts. To total aapka 6000 minus ho jayega. So this will come to 84000. Next we can take stock. So starting with the cash, then we are going on the current assets and then we'll go to the fixed assets. Stock ka aapko value diya tha. Stock in trade is 3000. Next, we are done with cash, calls, investment, book debt, stock. Lease hold to aapka list B mein jayega. To ek last bacha aapka machinery. Aur machinery ka value diya hai 90000. So we'll take a total of this. 1500 plus 6000 plus 7500, 84000, 3000, 90. So this comes to 1,92,000. These are the assets which are not pledged. Abhi assets pledged mein kya tha? Leasehold properties. Wo naam kya tha? Leasehold premises or properties? Properties. बुक वैल्यू लेंगे कि रियलाइजेबल वैल्यू, तो एस्टिमेटेड रियलाइजेबल वैल्यू विच इज गिवन एज 1,09,000. ओके, दिस वॉज सिक्योर्ड फॉर बैंक ओडी, सो हाउ मच इज पेएबल फॉर बैंक ओडी? 27,000 ड्यू टू सिक्योर्ड क्रेडिटर्स. सिक्योर्ड बैंक ओडी इज 27, सो देना है 27, बट वी हैव रियलाइज 1,09,000, मतलब वी हैव रियलाइज सरप्लस, ज्यादा मिला. So 1,09,000 minus 27,000, that comes to 82,000. ये 82,000 का surplus, मतलब extra आया. Extra भी हम लोग bank OD को दे देंगे, bank OD का जितना था उतना दे दिया. So balance surplus आया, तो estimated surplus from asset specifically pledged, this would be 82,000. So now 1,92,000 plus 82,000, so total assets available is 2,74,000. गाइज ये समझ में आया? तो ये 2,74,000 आ गया, इतना मिला है, इतना नॉर्मल असेट से जिसपे कोई सिक्योरिटी वगैरह नहीं था एंड बाकी जो सिक्योर्ड वाला था उसमें भी सरप्लस आया था, तो टोटल कितना आ गया 274. बट देन वी प्रिपेयर द ग्रॉस समरी. ग्रॉस समरी, ग्रॉस रियलाइज वैल्यू ऑफ असेट स्पेसिफिकली प्लेस्ड, उसका ग्रॉस वैल्यू कितना मिला था? 1,09,000 एंड अदर असेट्स का मिला था 1,92,000. तो ग्रॉस असेट्स बिकम्स 1,09,000 प्लस 1,92,000,
3,01,000 इज योर ग्रॉस असेट्स. ये समझ में आया गाइज? देखो दिस इज मियर अ फॉर्मेलिटी वंस यू नो द फॉर्मेट. ये ग्रॉस रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ असेट्स स्पेसिफिकली प्लस कौन सा लेने का जो उसका वैल्यू मिला वो, एंड अदर असेट्स का कौन सा लेने का जो नॉट प्लेज्ड है वो वाला पूरा. तो ये 192 प्लस 1,09,000, सो दैट कम्स टू 3,01,000. नाउ विल स्टार्ट मेकिंग द पेमेंट. सबसे पहले तो सिक्योर क्रेडिटर्स को ऑलरेडी पे हो गया है. कितना पे किया था? 27,000 वो सिक्योर बैंक ओडी को. क्या वापस पे करोगे? नहीं. तो दिस ऑलवेज कम्स एज निल बिकॉज ऑलरेडी पेड इन योर लिस्ट बी में, इट इज ऑलरेडी पेड. नेक्स्ट प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स. प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स है क्वेश्चन में, तो देखो नीचे एडजस्टमेंट में दिया था प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स आर 1500. सिंस द डिटेल्स आर नॉट गिवन आई विल राइट डायरेक्टली 1500 एंड उतना पेमेंट जाएगा 1500 का. सो डिडक्ट 2,74,000 माइनस 1500 दैट कम्स टू 272,500. 272,500 इज अवेलेबल फॉर नाउ डिबेंचर होल्डर्स एंड अनसिक्योर क्रेडिटर्स. तो चलो 272 में से डिबेंचर्स का माइनस करो. इज देयर एनी डिबेंचर्स? यस, 75,000. सो देयर ग्रॉस लाइबिलिटी 75. टू चेक वॉट एवर इज द टोटल ऑफ ग्रॉस लाइबिलिटी एंड वी विल मेक पेमेंट ऑफ 75. सो 272,500 माइनस 75,000 इज 197,500. दिस इज एस्टिमेटेड सरप्लस एज रिगार्ड्स डिबेंचर होल्डर्स. ये आ गया. उसके बाद लास्ट अभी अनसिक्योर क्रेडिटर्स का माइनस करना है. तो उसमें एक तो था वो लायबिलिटी फॉर परचेजेस, फिर और भी देखो कौन सा था लायबिलिटी फॉर परचेज के अलावा. देखो लायबिलिटी साइड पे देखोगे तो डिबेंचर्स डन, बैंक ओडीज वॉज सिक्योर्ड एंड लायबिलिटी फॉर परचेज आ गया. ओके दैट अमाउंट इज 30,000. सो लायबिलिटी फॉर परचेजेस इज 30 एंड एडजस्टमेंट में देखो लिस्ट टी का कुछ है. यस, आउटस्टैंडिंग टेलीफोन रेंट 120. सो आउटस्टैंडिंग टेलीफोन रेंट 120. दिस इज 30, 120. यहाँ पे तो ये दोनों लिखेंगे, एक 30,000 और एक 120. चलो इसमें से ये माइनस करो. 197,500 माइनस 30,120 इज 167,380. चेक करते हैं. ओके ये क्या है अपना सरप्लस. तो मैंने ये बीच का सिर्फ निकाल दिया था. सो इट इज एस्टिमेटेड सरप्लस और डेफिसिट. अगर डेफिसिट आता है तो यू पुट अवर डेफिसिट, सरप्लस आता है तो यू राइट अस सरप्लस. ये सरप्लस आ गया क्योंकि आपका असेट ज़्यादा है एंड यू आर स्टिल लेफ्ट विद द अमाउंट आफ्टर पेइंग ऑफ द आउटसाइडर्स लाइबिलिटी. चेक करो ग्रॉस असेट्स एंड ग्रॉस लाइबिलिटी. तो पहले ग्रॉस लाइबिलिटी का टोटल करो. तो लाइबिलिटी कितना है? 27,000 प्लस 1500 गाइस, ये कॉलम प्लस 75,000 प्लस 30,000 प्लस 120. सो दिस इज 133,620 और ये 3,01,000 में से माइनस करो. 301 माइनस 133,620. तो ग्रॉस असेट्स माइनस ग्रॉस लाइबिलिटी इज कमिंग एज 167,380. मतलब ये आपके लिए क्रॉस चेक हो गया गाइस. कभी कैलकुलेशन मिस्टेक जनरली सेम ही आएगा, आपका कुछ मिस्टेक नहीं होगा, बट एक बार क्रॉस चेक कर लो ताकि आगे जाके कोई प्रॉब्लम ना हो. ये हो गया. फिर किसको पे करोगे? शेयर होल्डर्स को. तो लिस्ट एफ प्रेफरेंशियल कैपिटल है क्वेश्चन में देखो. सो प्रेफरेंशियल कैपिटल तो नहीं है, इक्विटी है 24,000 शेयर्स ऑफ 5,8. सो दिस इज डैश इक्विटीज 24,000. गाइस नथिंग स्पेसिफाइड, इफ ओनली शेयर्स इज गिवन इट इज ऑलवेज अज्यूम इक्विटीज बिकॉज फर्स्ट इक्विटी आता है एंड देन उसके बाद प्रेफरेंस शेयर्स. तो कुछ नहीं बोला तो हम लोग हमेशा अज्यूम करते हैं कि वो इक्विटी वाला. सो पेमेंट प्रेफरेंस शेयर्स को करते अगर होता तो वो तो नहीं है. तो दिस इज 24,000 शेयर्स ऑफ रुपीज 5,000. चेक करो 5 था, हाँ. सो दिस इज 24,000 इंटू 5, 1,20,000. सो आउट ऑफ 167 इफ यू पे 120 टू इक्विटी शेयर होल्डर्स 7,380 माइनस 1,20,000 47,380. दिस इज अगेन यू आर लेफ्ट विथ द अमाउंट. सो दिस वुड बी टर्म्ड एज एस्टिमेटेड सरप्लस. यू डोंट लीव दिस मच अमाउंट, आप प्रॉपर एक स्टेटमेंट लिख देना एस्टिमेटेड सरप्लस एज रिगार्ड्स मेंबर्स.
गाइस ये समझ में आया? तो यहाँ पे अपना ये सब आ गया कि अपना कितना सरप्लस आना चाहिए, तो लास्ट में आया 47,380. इन द फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग को आ रहा था डेफिशिएंसी, सेकेंड क्वेश्चन में आ रहा है सरप्लस. बट इफ यू मार्क, जो मेरा फॉर्मेट है मैं वो फॉर्मेट के फ्लो में ही जा रही हूँ, चाहे सरप्लस बचे या चाहे डेफिसिट हो, यू हैव टू गो फ्लो इन द फ्लो. ओके, सो एक बार अगर फटाफट रिवाइज करें तो सबसे पहले चालू होता है अपना असेट्स, असेट्स नॉट स्पेसिफिकली प्लेस्ड लिस्ट ए. फिर आता है असेट्स स्पेसिफिकली प्लेस्ड लिस्ट बी. इन दिस वाच फाइव कॉलम पर्टिकुलर्स एस्टिमेटेड रियलाइजेबल वैल्यू ड्यू टू सिक्योर क्रेडिटर्स, सो दैट विल गिव यू डेफिशिएंसी रैंक्ड एज अनसिक्योर्ड और सरप्लस कैरिड टू लास्ट कॉलम. तो वो आ गया आपका, अगर सरप्लस आया तो नीचे लिख दो एस्टिमेटेड सरप्लस फ्रॉम असेट्स स्पेसिफिकली प्लेस्ड. ऊपर नॉर्मल असेट्स थे, फिर असेट्स का आ गया तो टोटल, उसको अगेन एवरी वेयर यू हैव टू यूज एस्टिमेटेड वन. सो एस्टिमेटेड टोटल असेट्स अवेलेबल फॉर थ्री थिंग्स. वो थ्री थिंग्स नहीं लिखना है, वो तीन क्या था, प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स, डिबेंचर होल्डर सिक्योर बाय फ्लोटिंग चार्ज एंड अनसिक्योर क्रेडिटर्स. उसमें से उसके बाद हाँ, ग्रॉस समरी बनाने का, एक समरी ऑफ ग्रॉस असेट की भाई असेट से पैसा कितना आ रहा है. तो वी टेक ग्रॉस रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ असेट स्पेसिफिकली प्लेस्ड एंड अदर असेट्स का, तो दैट गिव्स यू ग्रॉस असेट्स, वो तो इनर कॉलम में आ जाएगा. नाउ स्टार्ट मेकिंग द पेमेंट, पेमेंट लाइबिलिटीज में. बट पहले लिस्ट बी का सिर्फ ग्रॉस लाइबिलिटी लिख दो ऑन द लेफ्ट साइड कॉलम, दैट इज सिक्योर क्रेडिटर्स लिस्ट बी विच इज कवर्ड और विच इज कवर्ड बाय द स्पेसिफिकली प्लेस्ड असेट्स, तो उसका अमाउंट आ जाएगा पेमेंट में तो निल. फिर आ जाएगा प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स, ग्रॉस लाइबिलिटी में अमाउंट लिखो, पेमेंट करो, बैलेंस बचा, दैट गिव्स यू एस्टिमेटेड बैलेंस ऑफ असेट्स रिमेनिंग फॉर डिबेंचर होल्डर्स सिक्योर बाय फ्लोटिंग चार्ज एंड अनसिक्योर क्रेडिटर्स. वो आउटर कॉलम में आ गया राइट साइड, उसमें से माइनस करो डिबेंचर होल्डर सिक्योर बाय फ्लोटिंग चार्ज. लाइबिलिटी में भी लिखने का और पेमेंट भी करने का, माइनस करोगे तो एस्टिमेटेड सरप्लस और डेफिशिएंसी एज रिगार्ड्स डिबेंचर होल्डर्स. उसके बाद आएगा अनसिक्योर क्रेडिटर्स, लाइबिलिटी में भी लिखने का माइनस भी करने का, दैट गिव्स यू एस्टिमेटेड सरप्लस और डेफिसिट एज रिगार्ड्स क्रेडिटर्स. वो हो गया, तो वो आप एक बार चेक कर सकते हो, दैट वुड बी द डिफरेंस, क्योंकि हम लोग ने सारे लाइबिलिटी एक्सटर्नल लाइबिलिटी पे कर दी है, तो दैट वुड बी योर डिफरेंस बिटवीन ग्रॉस असेट्स एंड ग्रॉस लाइबिलिटी. देन यू मेक द पेमेंट टू शेयर कैपिटल, मतलब इश्यूड एंड कॉल्ड अप कैपिटल फर्स्ट. प्रेफरेंशियल कैपिटल लिस्ट एफ, इक्विटी शेयर कैपिटल लिस्ट जी. वो माइनस करने के बाद एस्टिमेटेड सरप्लस और डेफिशिएंसी एज रिगार्ड्स टू मेंबर लिस्ट एच. समझ में आया? सो गाइस दिस इज योर एंटायर फॉर्मेट, वंस यू नो द फॉर्मेट यू हैव टू जस्ट फिल अप द डेटा. ठीक है, चलो ये कॉपी करो.
क्वेश्चन नंबर थ्री गाइस, इनोवा कंपनी लिमिटेड वेंट इन टू लिक्विडेशन ऑन 1 अप्रैल 2017. द फॉलोइंग बैलेंसेज आर एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम हिज बुक ऑन दैट डेट. और आपको नीचे देखो पूरा बैलेंस शीट दिया हुआ है. कैपिटल 24,000 इक्विटी शेयर्स ऑफ 10 ईच. डिबेंचर्स सिक्योर्ड बाय फ्लोटिंग चार्ज. इवन इफ डिबेंचर्स का कुछ नहीं बोलते, वी अज्यूम एज फ्लोटिंग चार्ज. बैंक ओवरड्राफ्ट सिक्योर्ड ऑन मशीनरी. सो ये आपका सिक्योर्ड क्रेडिटर्स या सिक्योर्ड लाइबिलिटी हो गया. क्रेडिटर्स असेट्स में मशीनरी, लैंड एंड बिल्डिंग, स्टॉक, डेटर्स, इन्वेस्टमेंट, कैश इन एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. द फॉलोइंग असेट्स आर वैल्यूड एज अंडर. मशीनरी 50,000, लैंड एंड बिल्डिंग 280, इन्वेस्टमेंट 40, स्टॉक 6,000 एंड डेटर्स 1,40,000. देयर वर प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स अमाउंटिंग टू 3,000 विच वर नॉट इंक्लूडेड इन द क्रेडिटर्स ऑफ 60. ऊपर जो 60,000 के क्रेडिटर्स है उसमें ये 3,000 के प्रेफरेंशियल इंक्लूडेड नहीं है. प्रिपेयर अ स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स टू बी सबमिटेड टू द मीटिंग ऑफ मेंबर्स और क्रेडिटर्स. मतलब अगेन यू हैव टू प्रिपेयर स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स. चलो मार्किंग कर लेते हैं फटाफट. इक्विटी शेयर लिस्ट जी, डिबेंचर लिस्ट डी, बैंक ओवरड्राफ्ट क्योंकि सिक्योर्ड ऑन मशीनरी है तो लिस्ट बी में जाएगा. क्रेडिटर्स लिस्ट ई. मशीनरी की सिक्योरिटी पे बैंक ओडी था, सो दिस विल गो टू असेट स्पेसिफिकली प्लेस्ड, लिस्ट बी. लैंड एंड बिल्डिंग, स्टॉक, डेटर्स, इन्वेस्टमेंट, कैश, दैट इज ऑल लिस्ट ए. पीएनएल कहीं पे नहीं जाता. वो देखो मशीनरी, लैंड एंड बिल्डिंग, इन्वेस्टमेंट, स्टॉक, डेटर्स सबका आपको रिवैल्यूड दिया हुआ है, तो उन सब पे स्टार मार्क कर दो. ऑब्वियसली कैश का कोई रिवैल्यूड अमाउंट नहीं होता. देयर वर प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स 3,000, तो दैट विल गो टू लिस्ट सी एंड दैट इज नॉट इंक्लूडेड इन क्रेडिटर्स. मतलब ये अलग से आपका और 3,000 का प्रेफरेंशियल है. ठीक है, चलो प्रिपेयर करो. वी आर विल फर्स्ट प्रिपेयर द फॉर्मेट गाइज. आप ऐसे कर सकते हो कि या तो फॉर्मेट जैसे मैंने किया हुआ है कि फॉर्मेट बना के रख दो, फिर आपको सिर्फ मतलब अमाउंट्स या पर्टिकुलर्स फिल करना है, और एल्स साथ साथ में करते जाओ. तो स्टार्टिंग विथ क्वेश्चन नंबर थ्री, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स ऑफ कंपनीज नेम इज इनोवा लिमिटेड इन टू लिक्विडेशन एज ऑन 1 अप्रैल 2017. ओके, सो वी प्रिपेयर थ्री कॉलम्स, रुपीज, पर्टिकुलर्स, रुपीज. फर्स्ट वी स्टार्ट विथ असेट्स, एस्टिमेटेड रियलाइजेबल वैल्यू. उसमें फर्स्ट क्या आता है, असेट्स नॉट स्पेसिफिकली प्लेस्ड. स्टार्टिंग विथ द कैश एंड करंट असेट्स फर्स्ट. सो फर्स्ट आएगा कैश इन हैंड 3,000. देन नेक्स्ट इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट का आपको रिवैल्यूड अमाउंट दिया है 40,000, रियलाइज एस्टिमेटेड रियलाइजेबल वैल्यू. इन्वेस्टमेंट्स 40,000. नेक्स्ट दे हैव गिवन यू, नेक्स्ट आएगा स्टॉक एंड डेटर्स. तो ऐसे डेटर्स का दिया है 140 एंड स्टॉक 6,000. तो डेटर्स 1,40,000, स्टॉक रियलाइज्ड ओनली 6,000 एंड मशीनरी तो आएगा नहीं, बट वी हैव लैंड एंड बिल्डिंग 280. जस्ट टोटल दिस अप कितना हो रहा है, 3,000 प्लस 40,000 प्लस 1,40,000 प्लस 6,000 प्लस 2,80,000, सो दैट कम्स टू 4,69,000. ये हो गया. उसके बाद यू प्रिपेयर असेट स्पेसिफिकली प्लेस्ड एज पर लिस्ट बी. उसमें फाइव कॉलम, पर्टिकुलर्स, एस्टिमेटेड रियलाइजेबल वैल्यू ड्यू टू सिक्योर क्रेडिटर्स, डेफिशिएंसी रैंक एज अनसिक्योर्ड एंड सरप्लस कैरिड ओवर टू लास्ट कॉलम. डेफिशिएंसी आएगा या सरप्लस आएगा. सो यहाँ पे स्पेसिफिकली प्लेस्ड असेट कौन सा था, मशीनरी. दैट गिव यू एस्टिमेटेड रियलाइजेबल वैल्यू कितना दिया है, 50,000 एंड ड्यू टू सिक्योर क्रेडिटर्स बैंक ओडी का पेमेंट कितना करना था, इट इज 54,000 गाइस. नाउ सी वी हैव टू पे 54 बट वी कुड रियलाइज ओनली 50. मतलब 4,000 क्या हो गया, डेफिशिएंसी एंड सरप्लस इज डैश. तो एस्टिमेटेड सरप्लस फ्रॉम असेट स्पेसिफिकली प्लेस्ड वुड बी डैश. ये स्टेटमेंट आप नहीं भी लिखोगे तो चल जाएगा बिकॉज देर इज नो एस्टिमेटेड सरप्लस. सो ये टोटल असेट्स अवेलेबल फॉर प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स, डिबेंचर होल्डर्स एंड अनसिक्योर क्रेडिटर्स इज 4,69,000. यहाँ तक हुआ.
नेक्स्ट व्हाट वी प्रिपेयर समरी ऑफ ग्रॉस असेट्स ग्रॉस रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ असेट स्पेसिफिकली प्लेज वो मशीनरी का आया था 50,000 एंड अदर असेट्स 4,69,000 सो दैट गिव्स यू टोटल ग्रॉस असेट्स ऑफ 469 प्लस 50 5,19,000 नाउ पेइंग ऑफ योर लाइबिलिटीज भाई देखो यहाँ पे आएगा सबसे पहले हम लोग किसको पे करते हैं किसका नाम लिखते हैं सिक्योर क्रेडिटर्स एज पर लिस्ट बी टू द एक्सटेंट टू विच क्लेम्स आर एस्टिमेटेड टू बी कवर्ड बाय असेट स्पेसिफिकली प्लेस्ड कितना सिर्फ उतना जितना वो स्पेसिफिकली प्लेज असेट से कवर हुआ है तो टोटल था एक्चुअली सिक्योर्ड 54 बट मेरा कवर कितना हुआ ओनली 50 सो आई विल टेक ओनली 50,000 एज ग्रॉस लाइबिलिटी एंड सिंस दिस 50,000 इज ऑलरेडी पेड यहाँ पे डैश तो बाकी का 4,000 कहाँ पे जाएगा बाकी का 4,000 जाएगा अनसिक्योर क्रेडिटर्स तो यहाँ पे आप लिख सकते हो अनसिक्योर्ड पोर्शन ऑफ बैंक ओवरड्राफ्ट सो दैट वॉज 4,000 तो वो अनसिक्योर्ड यहाँ पे आ गया एंड अनसिक्योर्ड यहाँ पे आ गया 4,000 सो दैट बिकम्स बैलेंस ऑफ अनसिक्योर्ड पोर्शन अनसिक्योर्ड क्यों क्योंकि सिक्योर्ड में सिर्फ 40,000 कवर हुआ तो अनसिक्योर्ड पोर्शन ऑफ बैंक ओडी दैट कम्स टू 4,000 सो इतना हो गया नेक्स्ट प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स कितना दिया है नीचे एडजस्टमेंट ने दिया था 3,000 क्योंकि कुछ नाम नहीं दिया तो डायरेक्टली वरना डिस्क्रिप्शन लिखते हैं दिस इज 3,000 माइनस करो 469 माइनस 3 इज 4,66,000 नेक्स्ट डिबेंचर होल्डर्स सिक्योर बाय फ्लोटिंग चार्ज 1,50,000 सो दिस इज 1,50,000 ग्रॉस लाइबिलिटीज ऑल्सो 1,50,000 सो एस्टिमेटेड सरप्लस और डेफिशिएंसी 4,66,000 माइनस 1,50,000 3,16,000 इज स्टिल अ सरप्लस उसके बाद अनसिक्योर क्रेडिटर्स एक तो लिखा बट और एक था बैलेंस शीट में था क्रेडिटर 60,000 का सो यहाँ पे और एक आ जाएगा क्रेडिटर्स 64,000 सो नाउ 3,16,000 माइनस 64,000 दिस कम्स टू 2,52,000 इसको क्रॉस चेक करेंगे विद ग्रॉस असेट्स माइनस ग्रॉस लाइबिलिटी तो ग्रॉस लाइबिलिटीज का टोटल करो 50,000 प्लस 3,000 प्लस 1,50,000 प्लस 64,000 दैट कम्स टू 267 दैट टू डिडक्ट फ्रॉम ग्रॉस असेट्स माइनस 5,19,000 सो वी गेट 2,52,000 दिस इज स्टिल अ पॉजिटिव बैलेंस सो एस्टिमेटेड सरप्लस एज रिगार्ड्स क्रेडिटर्स Difference between gross assets and gross liabilities. Next, issued and called up capital. Preferential capital kitna hai? Hai nahi, sirf equity hai, 24,000 shares of 10 each. So, yahan pe equity share capital aa jayega, list F is dash. If you don't write preferential capital, it is okay, but I would prefer you write the list because ye apna sequence mein chalta hai. Debenture holders list D, unsecured creditors list E, preferential capital list F. अगर आप ये स्किप कर दोगे तो आई डाउट कि तुम लोग इसको एफ ना बना दो सो बेटर है कि सीक्वेंस लिखो यू कैन जस्ट पुट अ डैश नेक्स्ट 24,000 इक्विटी शेयर्स ऑफ रुपीस 10 ईच सो दैट कम्स टू 2,40,252 माइनस 2,40,000 दैट स्टिल लेफ्ट विद अ सरप्लस ऑफ एस्टिमेटेड सरप्लस ऑफ 12,000 Estimated surplus as regards member. ठीक है So guys, this was again a usual question, but यहाँ पर difference क्या आया Difference आया ये deficiency का आगे की दोनों सम में हम लोग का आ रहा था surplus, यहाँ पर आ रहा है deficiency. अभी deficiency में क्या कहाँ कहाँ फ़र्क आया एक तो ये यहाँ पर पूरा secured amount नहीं आता यहाँ पर सिर्फ इतना आता है जितना वो cover हुआ है उतना जितना वो secured asset से cover हुआ उतना ही आया
बाकी का 4000 कहाँ पे आया? अनसिक्योर क्रेडिटर्स में, अनसिक्योर क्रेडिटर्स में बाकी का 4000 आ गया. यू कैन इवन राइट बैलेंस ऑफ अनसिक्योर्ड पोर्शन ऑफ बैंक ओडी, या यू कैन राइट एज बैलेंस ऑफ सिक्योर्ड पोर्शन विच इज नॉट कवर्ड बाय असेट स्पेसिफिकली प्लेज, वो पूरा लिख सकते हो या इतना लिखा तो भी चल जाएगा. सो ये एक अलग था जो आगे के दो सब में नहीं था, बाकी दिस वॉज अ यूजुअल क्वेश्चन. सो रिमेन विद द फॉर्मेट तो आपका पूरा हो जाएगा. ठीक है, चलो कॉपी करो ये.